फिर दूसरी बार मैं ला दूंगा। फिर इसके बाद ज्ञानी भैया टूट गया क्या तुम्हारा एक दांत? मेरा भी टूटेगा। दो दांत टूट गया। कम दिखाई देता है क्या? जल्दी जल्दी ला दो, बहुत धीमा ला रहे हो। ऐसे मुश्किल से मिलेंगे। जैसे कि ना वैन में उसको खिड़की की साइड बैठाया। ट्रैक्टर फुल हो गया, आगे लो अब। चलो दूसरा ट्रैक्टर लाओ। ट्रैक्टर आगे बढ़ाओ। तू तो अपनी ले जाओ ट्रैक्टर। रुद्र तुम्हें भी जहाँ खड़ा तुम भी मेरे पीछे फंसा देना। मैं पीछे वाली दूंगा, तुम भी फंसा। कौन ये क्या करते? ट्रैक्टर फंसा दिए। जैसे भी लाओ जल्दी अब। चलो ट्रैक्टर को निकालना है। चलो पहले ट्रैक्टर को ले चलेंगे, मिट्टी को गिराएंगे अब। और न टाली पलट गया, टाली को जोड़ो पहले।